नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूँ आपका मेरे YouTube चैनल में। तो ये एक डेल का लैपटॉप आया है हमारे पास, देख सकते हो आप सभी। मिनी लैपटॉप है एक, ठीक है। और इसका मॉडल नंबर है P24T001, ठीक है। तो देख सकते हो इसका मॉडल नंबर P24T001। तो अब इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा है, देखिए मैं दिखाता हूँ आपको। जैसे हम इसे ऑन कर रहे हैं तो ये ऑन हुआ, वापस से गिने 2 3 4 5। तो ये 5 टाइम एरर सोल्यूशन है, ठीक है। हमने जो अभी डेल में प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करेंगे वो है इसमें 5 टाइम एरर सोल्यूशन। मतलब अगर आपके डेल का लैपटॉप है और उसमें अगर इस तरीके से 5 बार बीप साउंड आ रहा है तो इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है, तो आज की वीडियो में हम वही देखेंगे, ठीक है। तो बने रहिए वीडियो में। सबसे पहले हमें इसे खोलना होगा, ठीक है। तो ये अभी बंद हो चुका है, ठीक है। और इसे हम कुछ इस तरीके से ले लेंगे, ठीक है। और इसमें लगे हुए जितने भी स्क्रू हैं सभी को पहले खोल देंगे, तो ठीक है। अभी आपको प्रॉपर दिख रहा है। तो इसमें जितने भी स्क्रू लगे हैं इन सभी को मैं पहले अच्छे से खोल लेता हूँ, ठीक है। तो सारे स्क्रू हमने खोल लिए। अब हम इसको आराम से धीरे से खोल लेंगे, ठीक है। तो इसे खोलने के लिए सिंपली इस तरीके से कोई भी स्क्रू ड्राइवर लीजिए और इस तरीके से साइड साइड से जहाँ से भी आपको जगह दिखे इसे आराम से खोल लीजिए, ठीक है। चारों तरफ से इसे खोल लीजिए, ठीक है। देखिए ये खुल रहा है। इसमें सीडी रोम डीवीडी रोम ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। और जो बैटरी है वो भी इन बिल्ड है। यहाँ से भी देखिए ऑटोमेटिक खुल गया, ठीक है। कभी ज़बरदस्ती मत खोलिएगा इस तरीके से ओपन करते वक्त, ठीक है। क्योंकि लैपटॉप एक्चुअली ऑलरेडी लैपटॉप में एक प्रॉब्लम क्या है कि ये मतलब इससे ज़्यादा वो नहीं होगा, ये मुझे पकड़ने के लिए नहीं जम रहा है। तो मुझे वीडियो को थोड़ा सा स्टॉप करना पड़ सकता है, ठीक है। इसको हम खोलने की एक बार कोशिश कर लेते हैं। यहाँ से भी अगर खुल जाए तो अच्छी बात है। थोड़ा सा यहाँ पे टाइट है ये, ठीक है। यही है कि बहुत नाजुक से खोलना पड़ता है, अदरवाइज़ टूट गया तो प्रॉब्लम ना हो जाए, ठीक है। तो इसलिए बहुत संभाल के खोलना पड़ता है, बहुत मतलब बहुत ज़्यादा। तो ठीक है, ये खुल गया और इसे मैं यहाँ से डिस्कनेक्ट करूँगा, ठीक है। निकल गया। अब उसके बाद इसका मुझे पॉइंट नहीं दिख रहा है, कहाँ गया बादशाह। सबसे पहले मैं बैटरी को डिस्कनेक्ट करूँगा। किसी भी आप लैपटॉप में काम करिए, किसी भी लैपटॉप में सबसे पहला काम यही करिए कि उसकी बैटरी को डिस्कनेक्ट करिए, उसके बाद ही लैपटॉप में काम करिए, ठीक है। तो हमको देखना पड़ेगा इसका पॉइंट कहाँ है। तो ये रहा आई थिंक से, ठीक है। जिसे हम ढूंढ रहे थे वो यहाँ पर है और ये है इसका सीमोस। अगर आपके लैपटॉप में डेल के लैपटॉप में या डेल का पीसी हो गया या डेल का कोई भी सिस्टम हो गया या ऑल इन वन भी हो गया डेल का, अगर उसमें 5 टाइम बीप आ रहा है तो 101% है कि उसका सीमोस ख़राब हो चुका है। आप उसे चेंज करिए, ठीक है। ये देखिए ये इसमें इस तरीके से कुछ। अब इसके सीमोस की वैल्यू को मैं चेक करूँगा, तो आपको मैं इसकी वैल्यू चेक करवाता हूँ। हालांकि इस तरीके का सीमोस मिलना थोड़ा मुश्किल होता है, तो इसमें शोल्डरिंग वगैरह करके एडजस्टमेंट करना पड़ता है उसे, ठीक है। मैं DC20 पे रख रहा हूँ। अब इसमें मैं आपको सीमोस की इसकी वैल्यू को चेक करवा देता हूँ, ठीक है। ये देखिए सीमोस की इसकी वैल्यू को चेक करवा देता हूँ। ये देखिए 0.1516। तो ये इस तरीके से है, ठीक है। मेरे पास अभी इसे शोल्डरिंग अगर करते बैठूंगा तो काफ़ी समय चला जाएगा और काफ़ी टाइम जाएगा। तो फिलहाल मैं ये जानकारी देना चाहता था कि अगर आपका 5 टाइम एरर सोल्यूशन आता है तो 101% आपका प्रॉब्लम मतलब सीमोस का ही होता है, ठीक है। ऐसी कंडीशन में तो आप सीमोस चेंज करिए और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।
इसमें तो इस टाइप का सीमोस है, लेकिन बहुत से में अलग से टाइप का सीमोस आता है। सीमोस बहुत से टाइप के हो सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसमें देखिए ये शोल्डरिंग करके इस तरीके से एडजस्टमेंट किया हुआ है। ये देखिए मैं दिखा दूँ आपको, ये शोल्डरिंग करके इस तरीके से एडजस्टमेंट किया हुआ है। ये इसलिए लगाया गया था ताकि शॉर्ट ना हो। ये देखिए, ठीक है। अभी मैं इसे कर रहा हूँ, किसी ने इसमें शोल्डरिंग वगैरह कर दिया था, क्योंकि सेम नहीं मिलता सीमोस मार्केट में जल्दी, तो इसमें इस तरीके से शोल्डरिंग वगैरह करके एडजस्टमेंट किया जाता है। अगर आप इसे यहाँ पे फिट कर देंगे तो ये जो पाई टाइम बीप साउंड आ रहा था वो सॉल्यूशन एरर ख़त्म हो जाएगा। तो इस वीडियो में उतना ही। उम्मीद है आपको इसकी जानकारी अच्छी लगी। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए मिलता है अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।